वालेकुम गाइस, आज मौसम इतना ठंडा है तो दिल चाह रहा था कि फ़िश बनाऊं। तो ये सैमन है फिश, तो इसको मेरा पहला दिल था कि मैं इसको करी बनाऊं, इसकी ना मिसाले वाली कढ़ाई या आप बोल दो जो भी है कि कोरमा फिश बना लो, कढ़ाई बना लो, मगर बच्चों ने कहा कि नहीं, आज इसको आपने अम्मी स्टीम करना है कम ऑयल में। मैं डीप फ्राई नहीं करूँगी, इसको शेलो फ्राई करूँगी। तो सबसे पहले मैं इसको कटिंग करती हूँ, ये उसके बाद फिर हम उस पर मसाला वगैरह लगाएंगे, तो मैं आपसे शेयर करती हूँ। We're going grocery shopping. So we go to our nearest Desi store. Sorry, my lips are very chappy because I just ate something, because I'm always eating. Anyways, so where are we going? No, but like which store? So it's called Manpasand here. If you guys live in Houston or if you guys live in Austin, you guys know what Manpasand would be, because it's very, very popular here. Yeah. So Baji just said to me that you guys think that I'm very outdated, but look what I wore, Adidas. So, buddy, I'm not gonna lie, you are a little outdated because you're a 90s kid, but I mean, it's okay. You're getting there. You have your Adidas suit right just now. Shut the hell up. ग्रोसरी स्टोर में इसलिए आती है बिकॉज इन लोगों का एक स्मॉल प्लेस पे एक चाट का जो है ना बनाया हुआ है, तो मैं आज समोसा चाट पानी पूरी खाने वाली हूँ। और वो पापा लोग हैं, पापा मामा भी आए हैं, कुछ वेजिटेबल्स बाय करनी थी, एंड फिर यहाँ से मैं चले जाऊँगी अपने घर, मैंने मामा लोग अपने घर चले जाएंगे। पसंद, दिस इज वेरी शॉप almost every single twice or three times a week or whatever. You get everything here jo pakistan mein humne khayi hai, chilli millis, karariyan, sari pakistani vegetables. So if you live in Austin, come here. Hi, idhar ye ek store hai, Indian Pakistani store hai, Manpasand. तो अभी मैंने कुछ वेजिटेबल लेने, कुछ ग्रोसरी करनी थी घर के लिए और मेरे चैनल के लिए कुछ मैंने चीज़ें लेनी है, तो बेटी भी आई है तो इसको भी ग्रोसरी करनी थी। सुबह है, हम साथ आए हैं, तो देखते हैं क्या लेंगे। ग्रोसरी स्टोर लुक्स लाइक देयर इज अ चाट काउंटर हियर व्हिच इज एब्सोल्युटली अमेजिंग, सो गुड। So yeah, and then now we're gonna go to our very famous aisle in the grocery store, and that aisle is vegetables. And then when I asked my mom, "Mom, can we go to the chip section?" No, unhealthy stuff. मैंने परसों ही मेथी बनाई थी, and then फिर से अब बना रही है. She's just getting methi again. My mother loves methi. अम्मी का favorite food ही methi है. In winters, हमारी पूरी family is like, "Mama, what are we making today?" And every day she's like, "Methi." So it's not that surprising to any of us today. अम्मी आपको मेथी इतनी क्यों अच्छी लगती है? I love methi. She loves methi. What? Mm. Wow, so green, man. I'm a booker, so मैं हर स्टोर में जाकर सबसे पहले चिप्स का आइल ढूंढती हूँ, एंड देन बाकी सारी चीजें ढूंढती हूँ. So tell me if this is your favorite aisle too. अब ये एंड में लेंगे थोड़ा सा.
I'm just opening this bag, open this bag, all bag. And we'll see, maybe spinach, palak. Spinach? Nice. Very nice. Palak and cilantro. Very good cilantro. Look, this cilantro is good. This is very good. What is this? Ginger. I think ginger, right? No. Adrak, okay. Adrak. Uh-huh. You guys know what this is? This like a, this is amba haldi. This is amba haldi, yes. What is your favorite food? Dhaniya gosht. Karele gosht. Dhaniya gosht? Ammi, dhaniya gosht kya hota? Cilantro and meat. Cilantro and meat. Okay. अम्मी आपका फेवरेट फूड मेथी. मुझे सब वेजिटेबल. आई थिंक ये सारी दुनिया न्यू जर्सी को भी पता होगा अम्मी का फेवरेट फूड अभी तक क्या है. लॉल डायबिटीज एंड ही स्टिल लुकिंग फॉर. आई हैव नो डायबिटीज बिकॉज़ आई एक्सरसाइज एवरी डे. आई गो टू जिम एवरी डे. आई एम गोइंग जिम फॉर 1.5 आवर 1 आवर एंड exercise there and every machine I use they're running this and then they're weightlifting and this and I eat proper food. I'm not eating over and bad food. My wife she cooks like this. We shop. We didn't shop a whole lot like we usually do, but we shop good today. So now इतना काम करने के बाद लेट्स आई थिंक वी ओव आवरसेल्फ्स अ ट्रीट बडी राइट. ट्रीट्स ऑन मी गाइस. लेट्स गो. अभी हमने ग्रोसरी करी है. अब घर की तरफ निकल रहे थे तो फातिमा करी है. हमने समोसा चाट खा लिया. मैंने कहा चलो बैठ के खाओ. चाट बना रहे हैं. लेट्स सी. बड़ी व्यूअर्स की बहुत तमन्ना है जानने की कि व्हाई डू यू ऑलवेज ईट एंड देन वर्कआउट. जिंदगी एक दफ़ा मिलती है तो खा पी के मरो. भूखे मत मरो. आई एम नॉट टेलिंग द पीपल बट आई एम टेलिंग माय सेल्फ. तो अब हम कहाँ जा रहे हैं? हम घर जा रहे हैं. और आज अभी मैंने ये लिए पानी पूरी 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 है. बाकी जो चीज़ें हैं इसकी मैंने घर में बना के रखी हुई हैं. जब मैं बनाऊंगी तो आपसे शेयर करूंगी मगर आज नहीं बनाने. सो इट्स फ्रीजिंग आउटसाइड. वी जस्ट हैड चाट एंड दैट चाट वाज गुड. बाजी डिडंट हैव चाट. गाइस यू वर प्रोबब्ली वंडरिंग व्हाई ही वाज गेनिंग वेट बिकॉज़ ही इज ऑलवेज ईटिंग. नोबडी इज वंडरिंग दैट. एवरीबॉडी इज लाइक व्हाई इज ही वाज सो स्किनी राइट. मैं इतनी पतली कोई हो रही हूँ ना. पेट देखिए ना. भैंस से भी ज्यादा मोटे हैं. फिश मैंने धो के काट के ये खुश हो गई है तो मैंने रखी है ये. अब इसके ऊपर मैंने मसाला ऐड करना है. तो एक चम्मच जो बड़ा है ये बेसन लिया मैंने. इसमें 3 छोटी जो ये स्पून है ये हल्दी लिए मैंने. थोड़ा सा मेरे पास वो है 1.5 चम्मच के करीब फिश मसाला है. और बाकी जो स्पाइस है मैंने खुद ऐड करने हैं. तो इसके अंदर मैं ये नमक टेस्ट के मुताबिक डालती हूँ. 1 चम्मच मैंने नमक डाला है. 1 ये धनिया पाउडर है. 1 चम्मच धनिया पाउडर है. 1 से थोड़ा सा ज़्यादा. और ये गरम हाफ गरम मसाला है. और ये लाल मिर्चें हैं. तो इसके अंदर मैं डालती हूँ ये फिश थोड़ी. ये मेरे पास तो आप ऑरिगेनो भी डाल सकते हो मगर मैं अभी कसूरी मेथी इसके अंदर ऐड कर रही हूँ. इसके अंदर मैं थोड़ा सा दही ऐड करूँगी. तीन चम्मच के करीब मैंने इसके अंदर दही ऐड किया है. और अब लेमन जूस थोड़ा सा. लेमन जूस डाला है तो अब इसको मैं मिक्स करती हूँ. मसाला लगाते हैं. मसाला अभी फिश पे लगा दिया है. और इसको भी 1.5 घंटे के लिए रखूँगी. जब तक मैं वर्कआउट से वापस आऊँगी फिर इसको मैंने फ्राई करना है.
फ्राई करना है या ऑन इसको, शेलो फ्राई करूँगी, ज़्यादा डीप फ्राई नहीं करूँगी, ठीक है। तो फिश का खुद ऑयल इतना अच्छा होता है, उसमें ऑयली होता है फिश में, तो डीप फ्राई भी अच्छी लगती है, मगर हम ज़रा हेल्थ का ख्याल करते हैं तो मैं ऑयल ज़्यादा नहीं यूज़ करती अपने लिए। तो आज मैंने इसको शेलो फ्राई कर लिया। फिश को मैंने इसको शेलो फ्राई करना है, अभी फ्लेम मैंने ऑन किया है, इसमें ऑयल थोड़ा सा गर्म होता है तो फिर उसके अंदर में मैंने डीप फ्राई नहीं किया है इसको, मैंने कम ऑयल में, क्योंकि फिश का अपना ऑयल होता है, आज मैंने बेक भी नहीं किया, मैंने कहा पैन में बनाती हूँ इसको, है ना, तो फ्राई में देते हैं। फिश तैयार हो चुकी है और ये मैंने ऑयल में फ्राई नहीं किया है इसको, मैंने शेलो बिल्कुल कम ऑयल में इसको मैंने स्टीम पे पकाया है और ये फ्राई हो गई है और अब हम खाएंगे। और ये रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर की है, ज़रूर ट्राई करें आप, और अच्छा अच्छी लगे तो बहुत सिंपल सी है और बहुत टेस्टी है ये, तो आप ज़रूर ट्राई करें। और आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें, और थैंक यू सो मच, आप मेरे चैनल को प्यार देते हैं, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।